दोस्तों मैं मोहम्मद राशिद बात कर रहा हूँ गाजी खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे। पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, क्योंकि रोज़ की मज़ीद अच्छी वीडियो अभी हमको मिलती रहेंगी। ये माशाल्लाह डॉक्टर साहब आए हैं फैसलाबाद से माशाल्लाह। इसने माशाल्लाह अभी तकरीबन 30 जानवर लिए हैं और सारे माशाल्लाह 29 जानवर लिए हैं और सारे माशाल्लाह खूबसूरत राजनपुरी बकरियाँ। जिस महीने हमारे फार्म पे आना इंशाल्लाह रब्ता करके आएगा और जायज़ मुनासिब कीमत में इंशाल्लाह बकरियाँ मिलेंगी उसे। ये माशाल्लाह चुन चुन के लिए एक एक दो माशाल्लाह। ये देखें चीज़ें बिल्कुल ओके चीज़ें, गब्बन भी है माशाल्लाह इसमें। ये देखें आराम नाल ये भी 2 चले गए और ये 3 माशाल्लाह। ओए वो देख लानी है ना लाने, ये माशाल्लाह भी 3 जगह है। ये लाडो चौथी और ये चौथे माशाल्लाह भी लोड हो गई। डॉक्टर साहब कहाँ से आए हैं आप? फैसलाबाद। कहाँ से? शाहकोट से। कोई टेंशन तो नहीं आने में? अच्छा, गांव से चुन चुन के बकरियां ली है ना माशाल्लाह। आपने बहुत अच्छा काम किया है। नहीं अच्छी बात है। यहाँ पे कोई भी बंदा है तो किसी किस्म की टेंशन नहीं होगी, ना किसी पैसे नहीं सही है। डीजी खान में अगर जितना भी इस कारोबार के लिए से आपके पास आना, मेरा ख्याल कहीं और जाना बेकार नहीं। बिल्कुल सही कह रहे हैं। 4 गया बनवाए सटो आराम नाल। ये माशाल्लाह सारी बड़ी बकरियां लिए 5। ये देखें फुल साइज बकरियां लिए माशाल्लाह खूबसूरत। 5 गया बन माशाल्लाह। चल ठीक है 6 गया बन 7 से माशाल्लाह वजनी बकरियां हाई क्लास की माशाल्लाह। 7 गया बन गण दे भाई। 8 है आराम नाल 8 है। छोटी भी हैं बड़ी भी हैं। 8 9 सिर्फ छोटी 6 है। 9 माशाल्लाह चले गए सारी टॉप क्लास की बिल्कुल प्यारी बकरियां, प्योर गुलाबी। ये चीज़ें माशाल्लाह देखें बिल्कुल ओके चीज़ें होंगी। 9 माशाल्लाह चले गए अभी, ठीक है। और ये 10 माशाल्लाह चले गए 10 और ये 11 माशाल्लाह देखें सारी खूबसूरत बकरियां। और ये 12 आराम नाल 12 माशाल्लाह चले गए सब बड़ी बकरियां। 13 और किसी को निशान भी नहीं है। 13 14 माशाल्लाह देखें सारी अच्छी क्लास माशाल्लाह टॉप क्लास की बकरियां। 14 है अपन 14 बकरियां माशाल्लाह चली गई अभी। 29 है टोटल। अकल 14 और ये 15 माशाल्लाह सारी खूबसूरत है। 15 16 और ये 17 माशाल्लाह चली गई खूबसूरत बकरियां माशाल्लाह सारी टॉप क्लास की। 17 गया अपन 17 18 आराम नाम ये देखें माशाल्लाह चीज़ें बिल्कुल ओके। 18 गया बन पीछे रह गए 19 माशाल्लाह आ गई टोटल खूबसूरत बकरियां बिल्कुल सारी। और ये 20 बकरियां आ गई जिसमें फार्म हमारे पास आना इंशाल्लाह सकते हैं। 20 गया बन ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत बकरियां बिल्कुल सारी। 20 और 21 माशाल्लाह 22 23 और ये 24 माशाल्लाह 24 हो गए हैं। और ये 25 और ये 26 और 27 28 आराम नाल और ये माशाल्लाह 29 30 जाना माशाल्लाह लोड हो गया। डाला बंद कर। और ये माशाल्लाह 30 के 30 लोड हो गया माशाल्लाह। और ये माशाल्लाह 30 के 30 लोड हो गया। ये माशाल्लाह 30 के 30 लोड हो गया माशाल्लाह खूबसूरत बकरियां बिल्कुल। ये माशाल्लाह 29 हो गया।